करिए गौर विचार, नानक बेड़ी सचती तरिए गौर विचार। तेदतार जी ने आख्या सुखां नूं ते असीं खेड़े मत्थे प्रवान कर लैंदे हां, पर दुख सानूं प्रवान नहीं कुंदे। हालांकि सतगुरु दी बाणी कहिंदी है सुख दुख दोए दर कपड़े पहरे जाए मनुख। इह सुख ते दुख दो कपड़े ने जिहड़ा मनुख ने जीवन दे विच हंडाउणे ने। ते धन गुरु नानक दे पातशाह जी आसा की वार दे अंदर इस शरीर नूं इस देही नूं भी कपड़ा आखदे ने। खैर मेरे दातार जी आखदे ने तेरा कीता जिस लागे मीठा, मेरे पातशाह जी तेरा कीता कोया जिसनूं मीठा लगदा है। भाव तेरा कीता हुकम सिर मत्थे दे उत्ते जो प्रवान करदा है। घट घट पार ब्रह्म तिन जन बीठा, ऐसे गुरमुख प्यारिया ने हर घट दे अंदरों हर हिरदे दे विचों मेरे रब जी तुहाडे दीदार कीते ने, तुहाडे दर्शन कीते ने। उन्हां नूं इंज जापदा है, उन्हां नूं इंज प्रतीत हुंदा है कि सभै कट राम बोलै रामा बोलै राम बिना को बोलै रहै। एकल के ओह आखदे ने दाता एक अकाल पुरख तो इलावा कोई भी इस जिरदियां दे विच बोलदा नहीं। जेकर कोई बोलदा है ते मेरा प्रभु परमात्मा बोल रहा है, मेरा अकाल पुरख बोलदा है। ते देखो बंदगी करने वाले परमात्मा वैगुरु अकाल पुरख जी दे चरणा दे विच हर वक्त किवें जुड़दे ने, किवें ओ सुख ते दुख नूं इको जिहा करके मनदे ने। एक साधु दे कोल, एक फकीर दे कोल एक नौजवान गया। ਉਹਨੇ ਨਾ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੱਥੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਪੱਟੀ ਬੱਧੀ ਹੋਈ ਸੀ ਬੜੇ ਘੁੱਟ ਕੇ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਕਿ ਅੱਕੇ ਅੱਜ ਫਕੀਰ ਜੀ ਮੇਰਾ ਸਿਰ ਬਹੁਤ ਦੁਖਦਾ ਪਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਫਕੀਰ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਦੀ ਦੁਖਦਾ ਹੈ? ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਦੁਖਿਆ, ਬਸ ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਸਿਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬੜਾ ਦੁਖਦਾ ਪਿਆ ਹੈ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਸਿਰ ਨੂੰ ਘੁੱਟ ਕੇ ਰੁਮਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਕੱਪੜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਬੰਨ ਲਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਉਸ ਫਕੀਰ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ, ਉਸ ਫਕੀਰ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਪੁੱਤਰਾ ਤੇਰੀ ਉਮਰ ਕਿਤਨੀ ਕੁ ਹੋ ਗਈ ਹੈ? ਜਦੋਂ ਇਹ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਉਸ ਬੱਚੇ ਨੇ ਦਿੱਤਾ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜੀ ਮੇਰੀ 34 ਵਰਿਆਂ ਦੀ ਉਮਰ ਹੈ, ਪਰ 34 ਵਰਿਆਂ ਤੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੇਰਾ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਦੁਖਿਆ, ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਦੁਖਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਉਸ ਫਕੀਰ ਨੇ ਆਖਿਆ, ਪੁੱਤਰਾ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਪਰ ਚੇਤਾ ਰੱਖੀ ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਤੇਰਾ ਸਿਰ ਦੁਖਿਆ, ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਮੱਥੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੱਟੀ ਬੰਨ ਕੇ ਇਹ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਸਿਰ ਦੁਖ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ 34 ਸਾਲ ਤੱਕ ਤੇਰਾ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਦੁਖਿਆ, ਕਦੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਰੱਬ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਅੱਜ ਤੇਰਾ ਸਿਰ ਦੁਖਦਾ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਦੱਸਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਜੀ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਮ ਆ ਗਿਆ, ਪਰ 34 ਸਾਲ ਤੂੰ ਜੀਵਨ ਦੇ ਰਸ ਮਾਣੇ ਨੇ, 34 ਸਾਲ ਜੀਵਨ ਦਾ ਸੁੱਖ ਮਾਣਿਆ ਹੈ। ਇੱਕ ਪੱਟੀ ਉਸ ਰੱਬ ਦੇ ਸ਼ੁਕਰ ਦੀ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਣਨੀ ਸੀ ਕਿ ਮਾਲਕ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ, 34 ਵਰੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੁੱਖ ਹੰਡਾਏ ਨੇ, ਪਰ ਅੱਜ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੁੱਖ ਆਇਆ ਤੇ ਤੂੰ ਮੱਥੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੱਟੀ ਬਣ ਕੇ ਇਹ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਦੁਖੀ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਰਹਿਮਤ ਕਰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕਿਰਦਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਵੱਸਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸੁੱਖ ਤੇ ਦੁੱਖ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬਰਾਬਰ ਜਾਣਦੇ ਨੇ। ਜੋ ਨਰ ਦੁੱਖ ਮੈਂ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਮਾਨੈ, ਸੁੱਖ ਸਨੇ ਔਰ ਪੈ ਨਹੀਂ ਜਾ ਕੈ, ਕੰਚਨ ਮਾਟੀ ਮਾਨੇ। ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਬੜਾ ਸੌਖਾ ਕਿ ਕੰਚਨ ਮਾਟੀ ਮਾਨੇ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਕਈ ਵਾਰ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਕੁਝ ਲੱਭਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰੀਆਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਕੈਸਾ ਹੈ? ਕੰਚਨ ਮਾਟੀ ਮਾਨੇ, ਕੰਚਨ ਦੇ ਅਰਥ ਨੇ ਸੋਨਾ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਰਕੇ ਫੋਲ ਕੇ ਵੇਖੀਏ, ਜਦੋਂ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹੀਏ ਤੇ ਹੈਰਾਨ ਰਹਿ ਜਾਈਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਜੀ ਤੇਰੇ ਘਰ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਤੇਰੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਆਸ਼ਕ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਲੰਮੀਆਂ ਕਤਾਰਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ।
ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਲੰਮੀਆਂ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਐਸੇ ਬੰਦੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਖੁੰਝ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਸਾਡਾ ਵਾਰ ਵਾਰ ਧਿਆਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਸੱਦ ਕੇ ਜਾਈਏ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਈ ਕਿ ਜੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਜੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਗੂ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੇ ਉਹ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਬੋਲ ਏਦਾਂ ਸੱਤ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਭਾਈ ਲੱਖੀ ਸ਼ਾਹ ਬਣਜਾਰਾ, ਚੇਤਾ ਰੱਖਿਓ ਗੁਰ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਨੇ, ਗੁਰ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਜੀਵਨ ਹੈ ਤੇ ਗੁਰ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦਾ ਭੌਰਾ ਲੱਖੀ ਸ਼ਾਹ ਬਣਜਾਰਾ ਹੈ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਵਪਾਰੀਕ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਸਤਿਗੁਰ ਗੁਰਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀਸ ਹੈ ਉਹ ਧੜ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਚਾਂਦਨੀ ਚੌਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਖਰਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਸੱਚ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੋਕ ਖੜੇ ਸਨ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਇੱਕ ਅਦੀਬ ਨੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਬਚਨ ਆਖੇ, ਮਾਲਕ ਤੇ ਰਹਿਮਤ ਕਰ, ਹਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਦਾਵਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਹੀ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਗਿਆਨੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਚਾਰ ਉਦਾਹਰਨਾਂ ਦੇ ਕੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਵੀ ਸਾਬਤ ਕਰਦਾ, ਜੇ ਕੋ ਪੁੱਛੇ ਤਾਂ ਪੜ ਸੁਣਾਵੇ। ਮਾਲਕ ਰਹਿਮਤ ਕਰ, ਸਤਿਗੁਰ ਗੁਰਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਿਆ ਕਰ, ਉਹਨੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਬਚਨ ਆ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਦਾਵੀਆਂ ਦੇ ਕਤਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਲੰਮੀਆਂ ਭੀੜਾਂ ਨੇ, ਬੜੀਆਂ ਲੰਮੀਆਂ ਭੀੜਾਂ ਨੇ, ਤੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਬਾਹਾਂ ਚੁੱਕ ਚੁੱਕ ਕੇ ਇਹ ਦਾਅਵੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਰੱਬ ਰੱਬ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੈ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਸੱਚੇ ਆਸ਼ਿਕ ਆ। ਹਰ ਕੋਈ ਆਖਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਹੀ ਅਖੀਰ ਦਾ ਸੱਚ ਹੈ, ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਸੱਚ ਨਹੀਂ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਆਖਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਮੈਂ ਜਾਣ ਲਿਆ ਇਹ ਅੰਤ ਹੈ, ਪਰ ਉਸਨੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਬਚਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਖਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਆਸ਼ਿਕ ਆਸ਼ਿਕ ਸਭ ਕੋਈ ਆਖਿਆ, ਆਸ਼ਿਕ ਬਣਦਾ ਮਰ ਕੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਆਸ਼ਿਕ ਕਹਿੰਦਾ ਹਰ ਕੋਈ ਕਹਿ ਕੇ ਮੈਂ ਵੀ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, ਮੇਰਾ ਵੀ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਵੀ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਨੇਹ ਹੈ। ਪ੍ਰੇਮ ਪਿਆਲਾ ਜ਼ਹਿਰ ਪਿਆਲਾ ਕੋਈ ਨਾ ਪੀਂਦਾ, ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਜ਼ਹਿਰ ਦਾ ਪਿਆਲਾ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਕਿ ਅੱਗੇ ਮੌਤ ਖੜੀ ਹੈ, ਤੇ ਇੱਥੇ ਦੁਨੀ ਚੰਦ ਵਰਗੇ ਰਾਤੋ ਰਾਤ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕੰਧ ਟੱਪ ਕੇ, ਕਿਲੇ ਦੀ ਕੰਧ ਟੱਪ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਾਣਾਂ ਦੀ ਖੈਰੀਅਤ ਮੰਗ ਕੇ, ਖੈਰ ਮੰਗ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਹਜ਼ੂਰ ਗੁਰਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਕਰ ਕਿ ਜ਼ਹਿਰ ਪਿਆਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦਾ, ਆਸ਼ਕ ਪੀਂਦਾ ਭਰ ਕੇ। ਪਰ ਉੱਥੇ ਭਾਈ ਬਚਿੱਤਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵਰਗੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਭੌਰੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਉਹ ਹੱਸ ਕੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਵੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਤਾ ਭਰ ਡਰ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਭਉ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਉਹ ਅਦੀਬ ਦੇ ਬਚਨ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਾਂ। ਉਹ ਆਖਦਾ ਹੈ ਆਸ਼ਿਕ ਆਸ਼ਿਕ ਸਭ ਕੋਈ ਆਖੇ, ਆਸ਼ਿਕ ਬਣਦਾ ਮਰ ਕੇ, ਜ਼ਹਿਰ ਪਿਆਲਾ ਕੋਈ ਨਾ ਪੀਂਦਾ, ਆਸ਼ਿਕ ਪੀਂਦਾ ਭਰ ਕੇ। ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ, ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਜੋ ਨਰ ਦੁੱਖ ਮੈਂ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਮੰਨੈ, ਸੁੱਖ ਸਨੇ ਔਰ ਪੈ ਨਹੀਂ ਜਾਕੈ। ਲੱਖੀ ਸ਼ਾਹ ਵਣਜਾਰਾ ਜੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਦੇ ਲਈ ਅਥਾਹ ਸ਼ਰਧਾ ਭਾਵਨਾ ਭਰੋਸਾ ਸਿੱਧਕ ਅਕੀਦਾ ਹੈ। ਭਾਈ ਲੱਖੀ ਸ਼ਾਹ ਵਣਜਾਰਾ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਦੇਖਿਆ ਚਾਂਦਨੀ ਚੌਂਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਿਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਹੀਦੀ ਪਾ ਗਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਰ ਧੜ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਵੱਖਰਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਤੇ ਦੇਖੋ ਕਿੱਡਾ ਪ੍ਰੇਮ ਹੈ। ਕੋਈ ਅੱਜ ਵਰਗੀ ਸੋਚ ਨਕੀ, ਅੱਜ ਤੇ ਸਾਡੀ ਸੋਚ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਸੀਸ ਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਸਰੀਰਕ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਆਖਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਹੀ ਰੁਲਦੇ ਵੇਖੇ ਨੇ, ਤੇ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਸਰੀਰ ਹੀ ਸੀ ਨਾ ਪੰਜ ਭੂਤਕ ਤੇ ਰਲ ਗਿਆ, ਦੇਹੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹ ਖੀਣ ਹੋਣੀ ਸੀ, ਹੋ ਗਈ। ਪਰ ਨਹੀਂ, ਲੱਖੀ ਸ਼ਾਹ ਬਣਜਾਰਾ ਉਹ ਬਾਹਰੀ ਗਿਆਨ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਸਨ, ਐਸਾ ਗਿਆਨ। ਸਾਡੇ ਸਿਆਣੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰੀ ਗੱਲ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਗ ਲਾਓ ਉਸ ਸੋਨੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕੰਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਵੇ, ਉਹ ਅੱਗ ਲਾਓ ਉਸ ਗਿਆਨ ਨੂੰ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੂਰੀ ਪਾ ਦੇਵੇ, ਉਹ ਅੱਗ ਲਾਓ ਉਸ ਗਿਆਨ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕੇਵਲ ਤੇ ਕੇਵਲ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਆਖੇ ਕਿ ਦਾਤਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸਿੱਖ ਹਾਂ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਪਵੇ ਤੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਤੇ ਮੈਂ ਕੌਣ। ਫਿਰ ਗਿਆਨ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਘਟਨਾ ਚੇਤੇ ਆਈ, ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ, ਅੱਜ ਸਾਡਾ ਜੀਵਨ ਕਿੱਥੇ ਟਿਕਿਆ ਗਿਆ।
एक गुरु का ना चेला बाहरों आया, जो बाहरों आया ना तो उन्हें गुरु ने पूछा, गुरु कहता है कि वह भलिया बार बारिश तो नहीं हो रही, तो उन्हें जवाब दिता, कह लगे गुरु जी बारिश हो वे, ना हो वे, आपा की लेना, साडा की काम है बारिश का, साधु बंदे का होवेगी तो भी ठीक है, ना होवेगी तो भी ठीक है, अपनी कड़ी फसल जी तबाह होती जा रही है। वो कहता भोलिया गल इतने ज्ञान झाड़न की नहीं है, कह लगा कि मेरे दो जड़े ने कपड़े ने बार पे ने, एक पजामा पिया एक कुर्ता पिया है, एक मैं तन के उत्ते पाया, दो ही जोड़े ने, जे एक भिज गया तो मैं कल नू की पावांगा। जदों ये गल आखी कि जद एक बार जाके मीह ते नहीं पैंदा, ते उस गुरु नू उन्हें जवाब दिता, कह लगे जी तुहाडे कोल बाहरों बिल्ली आई है, इहदे पिंडे दे उत्ते हाथ ला के देख लो, जे गिल्ली होवेगी ते समझ लेना बार मीह पैंदा है, जे सुकी होवेगी ते समझ लेना मीह नहीं पैंदा। गुरु बड़ा खफा होया पर कह कुछ नहीं सी सकदा, क्योंकि गुरु दा सुभाग है। खैर उन्हें आख्या, वो भोलिया जे ज्यादा कुछ नहीं तू कर सकदा ते किरपा रहमत कर, एक मेरा काम कर दे। ओ काम की करना है? कह लगे के तू जेड़ा है ना ये दरवाजे नू कुंडा मार दे। ओ कह लगा जी दो तुहाडे काम मैं कर दते ने, ते किरपा करके एक काम हुण तुसी आप कर लो कि ये दरवाजे नू कुंडा मार दे। उन्हें आख्या सी कि बिल्ली नू बाहर कढ के दरवाजे नू कुंडा मार दियो। ओ आखता जी बिल्ली इस संसार दे अंदर ते आना जाना लग्या रहिंदा है। उन्हें आख्या जी इस नू तुसी आ जिहड़ी चीज आई है ने अपने आप ही चली जानी है, ते ओ बड़ा खफा होया, कह लगे कम से कम एक काम कर दे, कुंडा ही मार दे। ओ कह लगा जी तीन काम मैं कर दते ने गुरु जी, एक काम तुसी आपे कर लो, कुंडा ही मारना है ते कुंडा मार लो तुसी, बस ओ कार्य साडा है। कि गली बाते असी वड्डा होना चाहुंदे हां पर कर्म नकी, अंदर दी ओ करतूत नकी, अंदर दा ओ प्यार नकी, जिदे बाबत साहब दी बाणी कहिंदी है जो नर दुख मैं दुख नहीं माने। मेरे वर्गा जे अज अज ये कोई घटना वापरदी ते शायद हो सकदा है, शायद कोई हो सकदा, कोई ज्ञानवान पुरख कहिंदा कि शरीर की कहना ये शरीर ते मिट्टी दे विच रुल जावेगा, पर भाई लक्की शाह वणजारा जिन्हें शरीर चुकिया अपने घर अंदर उहदा संस्कार कीता, मेरे दातार जी रहमत करन, क्योंकि इन्ना गुरसिखां दा मेरे गुरु दे नाल प्यार है। दातार जी आखदे ने सगल मनोरथ तू देवनहारा, मेरे दाता तू सारियां मनोरथ भाव भावनावां पूरियां करन वाला है, भगती पाए भरे भंडारा, तेरे घर दे अंदर भगती दे भंडार भरे पए ने। साहिब गुरदेव पातशाह जी दी बाणी आखदी है के साचा नाम मेरा आधारो, साच नाम आधार मेरा, जिन भुखां सब गवाईयां, जेड़ा पदार्थ दे वल्लों भुख तृप्त होवेगी ओ केवल ते केवल नाम दे विच जुड़ियां होवेगी, ओ केवल भगती दे विच जुड़ियां होवेगी। ते दातार जी आखते ने दया तार राखे तुद सेई, मेरे पातशाह जी जिन्हां नूं दया करके तू रख लैना है पूरे कर्म समावणिया, ओ साहिब जी तेरी बख्शिश रहमत दे सदका ओ तेरे अंदर समा जांदे ने, अंधकूप ते कंडे चाड़े भाव पातशाह जी तू डुबदियां दी सार लैण वाला के, तू रुड़दियां दा आसरा के। ते दातार गुरदेव पातशाह जी आखदे ने के राख लेहो हम ते बिगड़ी, बाबा कबीर जी आखदे ने मेरे मालक जी किरपा रहमत करनी असी तेरे नालों टुटे कोई का, ना साडे कोल भगती है ना बंदगी है, किरपा करके अपना दास जान के तुसी निवाज लेना, अंधकूप ते कंडे चाड़े कर किरपा दास नदर निहाले, अपने दासा नू मेहर दी नदर दे नाल। मेरे साहब जी आखदे ने ओ अपनी किरपा के ठाक कृपा कटाक अवलोकन कीनो, दास का दुख निवारियो हरजन राखे गुरु गोविंद। मेरे मालक जी अपने दासा नू रख लेंदे ने। साहिब गुरदेव पातशाह जी दी बाणी आखदी है जन्म जन्म के दुख निवारे सूखा मन साधारे, ओ जन्मा जन्मांतरां दे दुख नाश करके अपनी मेहर दी नदर दे नाल अपने दासा दे दुख कट दिंदा है। गुण गाम है पूर्ण अविनाशी
कह सुन टोट ना आवणिया ऐसे महान पुरख जिहड़े ने ओ परमात्मा दी बंदगी करदे ने पर उस मालक वाहिगुरु जी की बंदगी करते करते उन्होंने इस रमज की समझ लग जाती है कि जिन्ना मर्जी भी बयान किया जाए पर असी मालक वाहिगुरु जी के गुणा का अंत नहीं पा सकते। इत है उत है तू है रखवाला भाव इस संसार के अंदर ते मालक जी परलोक दे अंदर तू ही मेरा रखवाला है। मात गर्भ मैं तुम प्रतपाला साहिब गुरुदेव पातशाह जी आखदे ने कि मां दी उधर दे अंदर भी तू आप प्रतपालना करदा है आप रखिया करदा है। मात गर्भ में आपन सिमरन दे तहत मराखन हारे पावक सागर अथा लहर में तारो तारण हारे उथे धन गुरु अर्जन देव पातशाह जी आखदे ने दाता जी तू मां दी उधर दे अंदर भी साडे वर्गियां दी प्रतपालना करदा है। जिन्हों सतगुरु गुरु नानक देव पातशाह जी आखदे ने जियो पाए तन सजिया रखिया बणत बनाए अखी देखे साहिब गुरदेव पातशाह जी आखदे ने उस मालक वाहिगुरु अकाल पुरख जी दे नाल साहिब जी आखदे ने कि जदों शरीर दी इन्हें बणत बनाई इस बणत दे विच उहने अखां दित्तियां कन्न दित्ते जुबान दित्ते बगैर मंगण तो ही दे दिते ते साहिब जी आखदे ने माया अगन ना पोहे तिन को रंग रते गुण गावणिया जिवें मां दे उधर दे अंदर उस बंदे दा किसे चीज दे नाल कोई संबंध नहीं ओ केवल ते केवल दाते दे आसरे दे उत्ते टिकिया होया है। साहिब जी आखदे ने जदों बंदगी करन वाले सारे आसरे परनिया नूं त्याग के मेरे अकाल पुरख जीओ जदो तेरे दर दा आसरा तकदे ने ते ए माया दी अगन उन्हां पुरखां नूं साड़ नहीं सकदी क्या गुण तेरे आख संभाली। मेरे साहिब जी आखदे ने दाता जी मेरे अकाल पुरख जीओ मैं तेरे गुणा नूं किवें बयान करके आखां तेरे कवन कवन गुण कह कह गावां तू साहिब गुणी ने दाना तुमरी महिमा बर न साको तू ठाकुर ऊच भगवाना दातिया मैं किवें बयान करके दसा। मेरे पातशाह जी ते इथों तक आख दिंदे ने तू दरियाओ दाना बिना मैं मछली कैसे अंत लहां जह जह देखा तह तह तू गै तुझ ते निकसी फूट मरा ना जाना मीओ ना जाना जल दाता मैं जिधर भी वेखदा हां जिधर भी चात मारदा हां केवल ते केवल तेरा स्वरूप ही मैनू नजर आ रहा है तेरे स्वरूप तो बगैर मैनू होर कोई चीज जेड़ी है ओ नजर नहीं आ रही क्या गुण तेरे आख संभाली। बाबा नानक जी जब जी साहब बाणी दे अंदर बयान करदे ने पातशाह जी आखदे ने मेरे दाता किते एक जुबान तो मेरी लख जुबान हो जावे ते लखां जुबान भी एक एक करके तेरे नाम दे जेड़े ने प्रवान बयान कर पर पाछा एदां करन दे बावजूद भी पाछा तेरे घर दी सिफत तो सलाह दा अंत नहीं पाया जा सकदा एक दूजी भाव लख होए लख बीस लख लख गेड़ा आखिए एक नाम जगदीश ए तरह पत पवड़ियां चढ़िया कोई अकीस सुन गल्ला आकाश की कीता आई रीस नानक नदरी पाई है ए नानक जी ओदी रहमत दे सदका ए बख्शिश दे सदका ए बंदगी दी दात प्राप्त हुंदी है। ते दातार जी आखदे ने मन तन अंतर तुद नदर निहाली मेरे पातशाह जी तू रहमत करनी के ए मन भी ए तन भी ए तेरी कृपा दे सदका तेरे चरणा दे विच जुड़ जावे तू मेरा मीत साजन मेरा स्वामी तुद बिन अवरना जनामणिया दाता तेरे तो बगैर कोर कोई नहीं तू मेरा पिता तू है मेरा माता तू मेरा बंदप तू मेरा प्राता। मेरे पातशाह जी आखदे ने पातशाह तू मेरा मां भी कह तू मेरा प्यो भी कह तू मेरा प्राता भी कह तू मेरा साख संबंधी भी कह पाप तेरे तो बगैर मेरा कोर कोई भी नहीं जिसको तू प्रभ दया पया सहाई जिदे उत्ते मेरे दाता जी तू कृपा कर दिती कृपा सारियां दे उत्ते हुंदी है रहमत सारियां दे उत्ते हुंदी है। ए ना आखिए कि मेरे मालक जी किसे दे उत्ते रहमत करदे ने किसे दे उत्ते नहीं नहीं पातशाह जी रहमत करदे ने बड़े प्यार दे नाल समझना
जिस को तू प्रभ पिया सकाई तिस सत्ती वाव ना लगे काई। इहदे अर्थ बड़े प्यारे ने, मेरे दातार जी आखदे ने, दाता जी जिन्हां नूं तू अपने नाल गंढ लिया है ना, जिन्हां दे हिरदियां दे विच बंदगी दी दात टिका दित्ती है, उन्हां नूं माया दी तत्ती वाह भी तू लगन नहीं दिंदा, उन्हां नूं एक पल दा भी विछोड़ा अपने नालों नहीं पैण दिंदा। ओ हर वक्त हर घड़ी हर पल मेरे दाता तेरी याद दे अंदर जुड़े रहिंदे ने। साहब गुरदेव पातशाह जी आखदे ने, तू साहेब शरण सुख दाता, मेरे मालिक जी तू सारे सुखां दा दाता है, सुख निदान प्रीतम प्रभ मेरे, ऐ मेरे सुखां नूं देण वाले मेरे प्यारे प्रीतम, मैं तेरी शरण दे विच आया हां, तुमरी शरण तुम्हारी आसा, शरण दे विच आया हां, आस लेके आया हां, तुम ही सज्जन सुगेले, एक मित्र ही मित्र दी दर्द नूं, मित्र ही मित्र दे प्यार नूं समझ सकदा है। ते दातार जी आखदे ने, तू मैनूं सुख देण वाला सज्जन कै, राखो राखण हार दयाला, नानक करके गोले, मेरे पातशाह जी मेरे वर्गे पापियां नूं तू अपने दर दे उत्ते रख लई, असी तेरे घर दे गुलम हां, गुलाम हां, गोले हां, तू साहिब शरण सुख दाता, सत संगत जप प्रगटावणिया, जेड़े सत संगत दे विच बैठ के चौंकड़ा ला के दाता तेरे नाम नूं जपदे ने, जिन्हां दे अंदर दी विषय वासना बिलकुल मुक जांदी है, खत्म हो जांदी है, ओ कपट तो रहत हो के, उन्हां दे अंदर कपट नहीं हुंदा, ओ किसे दिखावे दे लई नहीं आउंदे, ओ आउंदे ने केवल ते केवल मालक वाहिगुरु जी दे मिलाप दे लई। दर्शन देख जीवां गुर तेरा, पूर्ण कर्म हुए प्रभ मेरा, ए बिनंती सुन प्रभ मेरे, दे नाम कर अपने चेहरे, ओ आके गुरु दे कोल अरदास करदे ने, पातशाह तेरे दर्शन देख के अंदर दे स्वास चलदे ने, तेरे घर वल देख के मन अंदर एक विश्वास ते भरोसा बजदा है। ते मेरे पातशाह जी आखते ने, ऐसे पुरख जेड़े ने सत संगत दे विच बैठ के चौंकड़ा ला के मेरे दाता तेरी वडियाइयां नूं तेरे नाम नूं जपदे ने, तेरे नाम नूं गाउंदे ने, तू ऊच अथा अपार अमोला, तू बहुत वड्डा है, बड़ा ऊंचा है, एवड ऊंचा को वह कोए इस ऊंचे को जाने सो। मेरे सतगुरु जी फरमाउंदे ने, दाता जी कोई तेरे वर्गा ऊंचा को जावेगा फ्यूचर नहीं, के जेड़ा तेरे वर्गा होवेगा बस ओही तेनू समझ पावेगा, तेरे वर्गा ना कोई होया कै ते ना ही कोई होना कै। दातार जी आखते ने कि दुनिया दे अंदर हर चीज की कीमत हुंदी है, पर सच हकीकत ये है जिथे मेरा प्रीतम है उथे प्यार करन वालियां ने जदो मालक वाहिगुरु जी दे अगे अपना किरदा की रख दिता, उस अमोलक नूं पाउण दे लई, उस वड्डे नूं पाउण दे लई, जदो सतगुरु गुरदेव पातशाह जी आखदे ने कि है ते ओ अमोलक है, ओदा मुल कोई नहीं, पर प्यार दी डोरी दे नाल मेरे वाहिगुरु अकाल पुरख जी नूं बन्निया जा सकदा है। तू साचा साहिब दास तेरा गोला, गोला आखदे ने गुलाम, एक प्रथा सी उस प्रथा दे मुताबक जेड़ा गुलाम है ना उसनु एक कीमत दे के खरीद लिया जांदा सी। ते दातार जी आखदे ने कि दाता मैं तेरे घर दा गुलाम हां, तू मेरा साची ठुकरा की, मेरा दे अर्थ हुंदे ने मालक, हे मेरे मालक जी तू मेरे सिर दा मालक है, तेरी मलकियत जेड़ी है ओ सच्ची है, नानक बल बल जावणिया, हे नानक जी मैं ऐसे वाहिगुरु तो कुर्बान जांदा हां, सदके जांदा हां। आओ गुरमुख प्यारियो असी भी अरदास बेनती जोतड़ी करिए, दातार जी सबना जिया का एक दाता, सो मैं विसर ना जाई, जो सारिया दातां देण वाला है ओ परमात्मा सानू विसरे ना, ए अरदास बेनती जोदड़ी मेरे सतगुरु जी दे घर दे अंदर, दातार जी दे घर दी सिफ तो सलाह करदियां कोयां, बेअंत बेअंत प्रकार दियां भुल्लां गलतियां त्रुटियां रह गईयां कोवणगियां, गुरु अते गुरु दी संगत बख्शण योग है, असीस बख्शनी, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतह।
करिए